अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब। अभी यार मैं थोड़ा स्लो बोलूँगा ना, ये आसपास बहुत लोग हैं। और देखो अभी हम लोग आ चुके हैं मिस्फिर केव। कतर में एक जगह है, यहाँ पे एक गड्ढा है, बहुत पुराना है। इसको बताते हैं 5 लाख साल पहले का, तब का है। वही मैं आया हूँ, अब काफ़ी लेट हो गया, सनसेट वगैरह हो गया है, वरना और अच्छा था। आइए चलते हैं अंदर, देखते हैं। थोड़ी रोशनी कम हो गई है, ये देखो पूरा है ना मेरे पीछे ही, जस्ट इसके अंदर पूरा यहाँ मैं मौजूद हूँ। और अभी मैं नीचे भी जाऊँगा। देखो मिस्फिर केव, ये है केव। अबे यहाँ से बहुत बच बच के ये जा रहे हैं लोग। अरे भाई बहुत खतरनाक है यार। ये पूरी है, वही देखिए पूरी मिट्टी हो गई। इसके बारे में पूरा बता रहे हैं, चमगादड़ वमगादड़ नहीं है इसमें। कुछ मिला, कुछ मिला नीचे से। आ रही है मेरी लाइट। हाँ तो कहाँ से आएगा, उल्टा पड़ रहा है डायरेक्शन। देखो ये पूरा कुछ लिखा भी हुआ है वहाँ पे ना। वो हाइट बनाता है। ये पूरा एकदम यार अंधेरा दिख रहा है, कुछ नहीं दिख रहा है। हाँ देखो ये यहाँ से नजर आ रही है कह केव। रहा हूँ, मस्त दिख रहा है। आप इधर खड़े, मैं आपका फोटो ले रहा हूँ ना, एक मस्त सा। ये इसके साथ आएगा ना, जबरदस्त। पूरा ऊपर यहाँ से पूरा तो रात हो गई यार। उल्लू बोल रहा है, चमगादड़ नहीं बोल रही है, उल्लू है। ये पूरी नीचे तक है, और यही वो केव है। अभी मैं नीचे जाके ऊपर आया हूँ। ये देखो पूरा गोल सा बना हुआ है ना, होल सा देखो, ये पूरा गोल सा यहाँ से वहाँ तक पूरा फ्रेम में घूम के बना रहा हूँ वीडियो के बारे। ये देखो पूरा रेगिस्तानी एरिया, वो मिट्टी पूरी। ये है मेन, छोटा सा है यहाँ से वहाँ तक। और ये मैप लगा हुआ है इस पे, देखो पूरा अरबी में लिखा हुआ है, और एक साइड पूरा अरबी में, ये इंग्लिश में। प्रपोज मॉडल ऑफ द डेवलपमेंट ऑफ मिस्फिर केव। पर्पस मिस्फिर केव। देखो इधर थक के बैठने वाला भी है, अंदर जब जाओ ना, आओ हालत ख़राब हो जाए, फिर यहाँ आके चेयर पे आराम से बैठ बैठ के एनर्जी बूस्ट करके फिर वापस जाओ। ये पूरा देखो घेरा हुआ है यहाँ से वहाँ तक, पूरा तार से जितना है। लाइटिंग कम पड़ जा रही है इस टाइम। सेम इस साइड भी।